जाओ जाओ जाओ, शाबा, कमॉन कमॉन, माशाल्लाह। जाओ जाओ जाओ, माशाल्लाह। देखें, जो आ जाओ, नीचे आ जाओ। पता नहीं वो आगे आगे आगे। इनकी आवाज़ देखें, इनकी आवाज़ चेक करें। आवाज़ सुन रहे हैं आप इनकी कैसे कर रहे हैं, डराते हैं ये तो, जैसे टाइगर लायन के बेबी बन गया, लायन के बेबी। हाँ, इधर बैठ जाओ। और तो वो वाली बिल्ली ना, वो उसको कोई मर्द लगी जिसकी वजह से वो एक्सपायर हो गई, मार गई। तो उसके जो बच्चे थे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज क्या करते हैं अपना व्लॉग शुरू। चैनल पे नए हैं तो प्यारा सा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपको पता चल गया होगा कि आज कौन से न्यू मेहमान आए हैं, तो माशाल्लाह बहुत ही दिल खुश हुआ उनको देख के। चलते हैं जी, उनको नाश्ता कराते हैं। अभी मैंने भी नाश्ता कर लिया, मैंने कहा चलें जी और उनको भी नाश्ता कराते हैं और अपने प्यारे दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर करते हैं। तो जी वो हैं जी इस खुड्डे में, इधर तो हैं पिगन कबूतर, इंशाल्लाह उनकी बहुत ज़्यादा खुशखबरी आ जाएगी। तो अभी वो हैं फ़िलहाल इधर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ जाओ आ जाओ। हाँ, ये इन साइड पे कर दो। ये देखें भाई, पाँव निकाले खड़े हैं। ये आ जाओ, माशाल्लाह। ये देखो, आ जाओ उठाओ इनको उठा कर छात पे छोड़ दो। पकड़ो पकड़ो। अभी ये खाना खा जाते हैं, ये देखें, ये खाना चाहते हैं, इनको बहुत भूख आई है। चलें इनको छात पे छोड़ दें। तो इनको अभी इनकी फीड भी डालते हैं। ये देखें, ये है रोटी और ये आ रहे हैं। चलो आने दो आने। ये इनकी फीड है जी। आपको बताते हैं जी क्या इनको हम नाश्ते में देते हैं। तो क्या मुझे बहुत ही मेरा दिल चाहता था कि मेरे पास भी एक कैट के बेबीज़ हों, उनको मैं उनके साथ मैं खेलूं, वो मेरे साथ रहेंगे। देखें माशाल्लाह, ये रोटी खाने की कोशिश कर रहा है। इसको छोटे छोटे करना, एक छोटे छोटे पीस करो जल्दी से। वो काम मुँह लगा रहे हैं। इनका बर्तन किधर? ये इनके बर्तन लो, इसके अंदर डालना, इसके अंदर डालो। बहुत भूख है, इनको भूख आई है। ये आज चाय, इनको दूध डालता हूँ, चाय डालता हूँ, रस बिस्कुट जो भी चीज़ मिले ये इसमें डाल दिया। ये चाय छोटी छोटी अंदर पीस कर रहे। चाय ज़्यादा गर्म तो नहीं है? नहीं। इसमें थोड़ा सा हाफ डाल दो, इसमें डाल देते हैं, हाफ कर देते हैं। दोनों खाएंगे मज़े मज़े से। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी से डालो, जल्दी से डालो इसके। हाँ हाँ, जल्दी से डालो इसके अंदर। ऐसे छोटे छोटे काट के। ये देखो सारी मट्टी वाली काट दी से ले लो। ये इसको सही तरीके से काट दो। अच्छी वो घी वाली रोटी लानी थी ना, ये खुशी ने घी वाले ज़्यादा शौक खाते हैं। ये देखें माशाल्लाह, वो वाला शुरू हो गया, ये अभी खा रहा है। प्यार लगे हैं तो मैंने वीडियो मुकम्मल डाली थी, जब ये डली थी तो ये वाला आता है, इसमें मेरे परिंदे वगैरह भी हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही मज़ा आता है, छत पे आते हैं। तो मैंने कहा इधर भी जो बाढ़ रखनी हो इधर भी रख सकते हैं। इधर भी मास्टर केज वगैरह बांध सकता है, बहुत ही बड़ा अच्छा खासा बांध सकता है। जो पिंजरे वगैरह बनने हैं वो भी इधर बांध सकते हैं। खुली छत है माशाल्लाह। ये देखें मेरे पास आ गया। हेलो। हाँ, ये मेरे साथ कौन सा? ये नहीं खाता क्यों? ये तो माशाल्लाह खा रहा है, ये देखें। हाँ, ये तो देखो माशाल्लाह खाई जा रहा है। इसके ले आओ ना, उसे ले आओ दोबारा। तो वो उसे पता नहीं किया, वो नहीं खाता। माशाल्लाह दोनों बहुत ज़्यादा शौक से खाते थे, लेकिन ना आज ये वाला थोड़ा शौक से खा रहा है। डालो डालो, बिस्मिल्लाह डालो। हाँ रोटी, ये देखना, ये इसमें ये उसके भी ये देखें पहले इन्होंने खाई है, थोड़ी सी नीचे भी गिरा दी, बर्तन साफ का। ये देखें मेरी तरफ आ रहा है, मैंने कप उठाया तो पता नहीं क्या। हाँ, ये ना सफाई भी थोड़ी सी कर दो, बिल्कुल ना छत की गंदी से हुई पड़ी है। देखें जब काम छत का किया था ना, देखें रोटे वोटे वगैरह इन छोटे छोटे जब काटा जाता है ईंटों को, तो उनका कचरा वगैरह बन गया। तो उसके अलावा दूसरे कौन सा? ये वाला। हाँ, ये उठाना अभी ना, बिल्कुल सारी सफाई करनी है। तो ये देख माशाल्लाह, ये सफ़ेदा, मुझे सफ़ेदा का भी अब इस छत पे आया तो शायद किसी ने पहले देखा ना हो। तो माशाल्लाह नीचे वाले कमरा के अंदर है, नीचे से माशाल्लाह ऊपर तक इतना लंबा सफ़ेदा अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा मैंने देखा था। मरी में थी ये एक मस्जिद, काफ़ी बड़ी थी। तो उसके अंदर से ये उन्होंने इतना बड़ा दरख्त निकाला हुआ था ऐसे। तो हमने सोचा कि ये दरख्त तो वैसे ही कि छाँव में मतलब बैठ सकता है। किधर नहीं गिर, और पीछे करो ना। हाँ वाकई इधर गिर जाएंगे। तो खैर इसके अलावा देखें माशाल्लाह कैसे वो भाग रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। हेलो, इधर आओ इधर आओ इधर आओ, प्यारे प्यारे लाडू लाडू, इधर आओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखें भाई माशाल्लाह कहना मानते हैं। तो इंशाल्लाह ऐसा से ये बिल्कुल ट्रेन हो जाएंगे, जैसे मतलब कि हम बुलाएंगे तो हमारे पास आएंगे इंशाल्लाह। ऐसा से इनको भी हम ऐसे ट्रेन कर लेंगे। ये देखें उसने, ये देखें ये वाले इसका बर्तन था, इसने नहीं खाया। अब देखना दोस्तों, जैसे इनकी माँ इन्हें उठाती है ना, आपने अक्सर देखा होगा कैट अपने बच्चों को ऐसे उठा के ऐसे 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 ले जाती है। बहुत ही दोस्तों मज़ा आता है। ये समझता है कि ये देखे भाई ये मेरी माँ मुझे उठाई जा रही है। हाँ,
इनकी मम्मा इनको ऐसे उठाती है। तो मेरे पास पहले भी एक बिल्ली थी, बहुत 2-3 साल हो गए। तो वो तब मेरी बिल्ली थी, उसे बच्चे दिए हुए थे। तो वो भी मैंने को भी ऐसे उठाता था, वो भी ऐसे करते थे। तो वो समझते थे कि मेरी माँ हमें उठाई जा रही है, तो इसलिए ये ऐसे ही समझते हैं। आ जाओ इधर बैठ जाओ। और तो वो वाली बिल्ली ना, वो उसको कोई मर्द लगी जिसकी वजह से वो एक्सपायर हो गई, मार गई। तो उसके जो बच्चे थे, तो वो मेरे दोस्तों ने मांगे, मैंने उसको बांट बूट दिए। उसके थे बच्चे 4 से 5 बच्चे थे। वो मेरे दोस्तों ने मुझे कहा था कि हमें देना, तो मैंने उनको दे दी उठा के। तो फिर उसके बाद सालों के बाद ये सिर्फ 2 बच्चे आए हैं। तो हाँ, जो होती है ना कैट बड़े वालों वाले, उसका मुझे बहुत ज़्यादा शौक है। अगर वो मिल जाए तो और अच्छी बात हो जाएगी। बाकी मैंने सोचा कि शौक की बात है, बड़े वालों वाली कैट रखें या छोटे बालों वाले। तो खैर माशाल्लाह ये मुझे मिल गए हैं, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये देखें माशाल्लाह, वो अक्सर ना बिल्लियाँ खाने के बाद पता नहीं ऐसे करती हैं, वज़ू करती हैं क्या करती हैं। हाँ जी, क्या है? हाँ, क्या लेना है? खेलना नहीं है आज? खेलना नहीं है तो जी दोस्तों, तो कुछ ही दिन हो गए हैं। ये मैंने कहाँ से लिए हैं? ये जी मैंने लिए हैं अपने फ्रेंड से, मेरे दोस्त ने मुझे दिए हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही मुझे अच्छे लगे हैं। देखें कहता, मैंने उससे कहा था बड़े वालों वाले हो जाएं तो वो और बेस्ट हो जाएगा। कहता चलो खैर जो भी मुझे ढूंढे। मैंने कहा चलो जो भी ढूंढे ना मुझे ज़रूर तुमने देने हैं। कहता ठीक है। कहता यही मिली हैं लेने हैं। तो मैंने कहा चलो दे दो, बड़े वालों वाली फिर ले लेंगे। माशाल्लाह अभी तक ये बैठ गए आराम से। हाँ मेरा छोटू छोटू, ये देखें अब मैं बैठा हूँ मेरी गोद में आएगा। ये देखें, आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरा शहज़ादा, मेरा मिठू। आ जाए देखें ऐसे आराम से ना धूप धूप में इंजॉय कर रहे हैं। एक ये बैठा हुआ, दूसरा मेरे पीछे पीछे आते हैं जहाँ मैं जाऊँ। तो ये खेलते हैं। अभी थोड़े दिन हुए इनको आए हुए। तो अक्सर बिल्ली के बच्चे, बिल्ली उनको ये बॉल फेंके तो बॉल के पीछे बहुत भागते हैं, बहुत पकड़ते हैं। तो अभी देखते हैं। अभी तो वैसे इनको सर्दी लगी हुई है, शायद ये जाए या ना जाए। हेलो, खेलते हो आज? ये देखें माशाल्लाह खेलने की कोशिश कर रहे। चलो आ जाओ नीचे आ जाओ, तुम आ जाओ। ऐसे उठाते हैं इनको, दर्द भी नहीं होता और आराम करते। दर्द होता है तो वैसे नीचे नीचे फड़फड़ाने की कोशिश करता। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये देखिए बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हेलो, ये लो। ओए ये इधर आराम करते हैं। ये देखें वो देखें किससे खेला। वो देखें उछल कूद कर रहा है। किधर गई? हाँ गेंद किधर गई? जाओ जाओ, वो दूसरा आ गया। वो देखिए माशाल्लाह खेल रहा है जी। माशा खेलने की कोशिश करते हैं। अभी इनका इतना दिल नहीं है जी। माशाल्लाह भाई जी क्या उठा के आ गए हैं। ये एक तो सारा काम के दौरान ना, ये देखें वैसे ये वो सीमेंट का कचरा पड़ा है, छोटे छोटे ये डेलियाँ वगैरह पड़ी हैं, ये सारा सामान सेट करने वाला। ओहो वाह जी वाह माशाल्लाह जी, ये क्या चीज़ आ गई। धान आया जी। ओ नीचे आ जाओगे तुम छोटे, नीचे आ जाओगे। देखें इसकी मशकरी, ये अब नीचे जाएगा, मस्ती करता है। ऐसे बिस्मिल्लाह, चलो ऊपर चलो, नीचे नहीं आना। वो खा रहा है, तुम क्यों नहीं खा रहे हो? तुम्हें क्या मसला हो गया? इसको धाक लो, तुम खा लो जाके। इसे मैं पकड़ूं? चलो इसे उठाते हैं। ओए नीचे आते हो, साइड पे हो जाओ। ये देखें भाग गया ना। ये भी इनका बर्तन है, इसमें भी बात को इनको डाल देते हैं। ये जी पड़ा है दूध, मेरे ख्याल में शायद दूध है कि लस्सी है। लस्सी भी पी लेते हैं। ये मेरे ख्याल लस्सी है, लस्सी मैंने डाली थी कल इनको। मैं देखा कमरे में चला गया कि ये रात को ना ये ऐसे शॉर्ट जगह पे मैंने अंदर थैले रखे हुए हैं, थैले कपड़े वगैरह रखे हुए हैं। तो इधर ये आराम से सो जाते हैं। तो माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये शुक्र है कि ये पिशी नहीं करते, ये करते हैं जी वो उस डेयरी पर अभी करते हैं। मैं इसलिए अभी इसको नहीं उठा देता हूँ कि इसको उठा देते हैं, इधर और मट्टी रख देंगे जहाँ पे ये पिशी वगैरह कर लिया करेंगे जी। ये मेल और फीमेल है मेरे ख्याल में ना, अभी इनको छोटे हैं, ज़्यादा पता नहीं चल रहा। तो ये मुझे मेल लगता है, वो दूसरी फीमेल लगती है। छोटे दूसरे को देखिए किधर गया, नीचे चला गया। कि मुझे पूरा यकीन है कि ये घर भी चले जाते हैं, ये ना घर भी चले जाते हैं, नीचे तंग करते हैं। तुम इधर रुकना, मैं उसको देख के हूँ। ये देखिए अब ये भी आएगा नीचे। नीचे नहीं आना, नीचे ना आना, मैं जा रहा हूँ नीचे देखने के लिए। किधर गया किधर गया? देखें ये फिरता है। ओहो इधर क्या कर रहे हो? क्या खा रहा है ये देखिए, लगता है कोई हड्डी वगैरह खा रहा है। वो देख वो देखे अब दूसरा कैसे मशक निकाला। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, क्या देखें, आ जाओ नीचे आ जाओ। पता नहीं वो आगे आगे आगे। ओह ये तो भाई लड़ाई कर रहे हैं इनको, यानी कि इनको गोश्त डाले जाए तो जी तो आपस में लड़ाई शुरू कर देंगे। देखें
इनकी आवाज़ देखें, इनकी आवाज़ चेक करें। आवाज़ सुन रहे हैं आप इनकी कैसे कर रहे हैं, डराते हैं ये तो। जैसे टाइगर लायन के बेबी बन गया, लायन के बेबी। हाँ, ये तो भाई पूरे लायन की बेबी बनने की कोशिश कर रहे हैं, ये ना कि ये लायन बन जाए। तो माशा मजे मजे से खाई जा रहे हैं हड्डियाँ वगैरह। कहता हूँ प्यार दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपके साथ प्यार होता है, मोहब्बत होती है, तोहफा आता है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफिज़।